हेलो चिल्ड्रन, गुड मॉर्निंग बच्चों। आज वन क्लास के लिए सब्जेक्ट ट्रांसलेशन है और आज का हमारा टॉपिक है यूज ऑफ ए एन एंड द, यानी कि ए एन एंड द का यूज हम कहाँ करेंगे। तो बच्चों, ए और एन का प्रयोग हम उस सिंगुलर नाउन के पहले करते हैं जो काउंटेबल नाउन हो, यानी कि एक वचन जिसकी गिनती की जा सके, यानी कि एक वचन में हो। उसमें किसी वर्ड के पहले, यानी कि कंसोनेंट और साउंड शुरू होने से पहले जिनका शुरू हो उसमें ए का यूज करते हैं। इस ए का यूज अब करते हैं इस ए के बाद में जो वर्ड जिसका फर्स्ट लेटर कंसोनेंट से शुरू हो वहां पर हम ए का यूज करते हैं, और एन का प्रयोग वर्ड से पहले करते हैं जो वर्ड साउंड से शुरू हो, जिस वर्ड का फर्स्ट लेटर वर्ड लेटर वहां पर हम एन का यूज करते हैं। जैसे यह एक लड़की है या यह लड़की है, दोनों एक ही है, यह एक लड़की है या यह लड़की है, इसको कैसे ट्रांसलेट करेंगे। यह का क्या होगा, दिस, दिस मीन्स यह, दिस के साथ इज, ए लड़की का गर्ल, जी आई आर एल गर्ल। तो बच्चों, ए के पहले यहाँ पर गर्ल है, गर्ल मीन्स लड़की, और ये चीज क्या है, जी एक कंसोनेंट है, ये वोवेल नहीं है, ये जो इस गर्ल का फर्स्ट लेटर है वो कंसोनेंट है, और इस कंसोनेंट के पहले हम ए का यूज करेंगे। अब उसके बाद है वह हाथी है या वह एक हाथी है, दोनों एक ही है, तो वह का क्या होता है, दैट, दैट इज। अब यहाँ पर हाथी, हाथी के बच्चों क्या होता है, एलिफेंट, एलिफेंट किस लेटर से शुरू होगा, ई एल ई होगा, इसमें क्या है, ई एल ई पी एच ए एन टी, एलिफेंट। ये यहाँ पर क्या है, वोवेल है, जब इस वर्ड का फर्स्ट लेटर वोवेल से शुरू हो तो यहाँ पर हम एन का यूज करेंगे। कहीं भी वोवेल साउंड से जब शुरू हो वर्ड का फर्स्ट लेटर वहां पर एन का यूज करेंगे। अब आते हैं द का प्रयोग, द का प्रयोग उस सिंगुलर काउंटेबल नाउन जैसे काउ, फार्मर, कैट, डॉग, टाइगर, सन, किसी भी, यानी कि उसके पहले पूरी जाति का बोध कराने के लिए किया जाता है। जैसे काउ और फार्मर है, जाति का बोध कराने के लिए द का प्रयोग करते हैं। जैसे गाय एक जानवर, तो गाय यानी कि पूरी जानवर की जाति, तो इसके पहले क्या यूज करेंगे, द का, द काउ इज ए एनिमल, यानी कि गाय एक जानवर, उसके बाद बच्चा नटखट है, यह भी सिंगुलर नाउन है, द द चाइल्ड इज नॉटी, एन ए यू जी एच टी वाई, द चाइल्ड इज नॉट, यानी कि बच्चा नटखट है। तो ऐसे आप लोग यूज ऑफ ए एंड द का यूज देखिएगा, पढ़िएगा, सीखिएगा, याद कीजिएगा। थैंक यू।